ये औरत बाहर का काम खत्म करके कुएं के अंदर से पानी निकाल रही थी कि तभी उसे किसी बच्चे की रोने की आवाज सुनाई देती है, जो सुनते ही वह एकदम से डर जाती है। लेकिन जब वह वहां पर आकर देखती है तब उसके आसपास कोई भी नजर नहीं आता है, इसलिए वह फौरन वहां से चली जाती है। और फिर जब अगले दिन जंगल से नारियल इकट्ठा करके अपनी गाय को घर ले जा रही थी, तभी अचानक से उसकी गाय वहीं पर रुक जाती है। उतने में उसे फिर से उसी बच्चे की रोने की आवाज सुनाई देती है, जिस कारण वह घर पर आते ही अपने पति से सारी बात बता देती है और फिर उसे उसी जगह पर लाती है जहाँ से उसे बच्चे की रोने की आवाज सुनाई दे रही थी। चारों तरफ से उसके पति को देखने के बाद जब उसे कुछ भी नजर नहीं आता है, तब वह वापस उसे अपने साथ घर लेकर चला आता है। उसी रात उस आदमी को लालटेन जलाते समय उसे भी किसी बच्चे की चीख सुनाई देती है, इसलिए वह उसी रात किसी तांत्रिक को कॉल करके सुबह के टाइम उसी पेड़ के नीचे तंत्र विद्या करके चारों तरफ से कुछ पेड़ों में धागा बना देता है। और फिर जैसे ही पूजा समाप्त होती है वैसे ही सभी लोग वहां से चले जाते हैं।